दोस्तों आज मैं आया हूँ, जैसा कि मेरा आप लोगों से वादा था कि कुछ तो भी चीज़ के लिए बहुत तेज़ तलाश रहा हूँ। आप लोग कई देर से मेरा वीडियो देख भी रहे होगे और आज वो दिन घड़ी आ गई है और मैं आया हूँ अपनी नई कार की डिलीवरी लेने और दिखाऊंगा मैं आपको प्रोसेस। काफ़ी हद तक कागज़ का डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस तो सारा कुछ पूरा कर चुके हैं। अभी वो कुछ कार में चीज़ें साफ़ सफाई चल रही है। एक्सपीरियंस के बारे में बताएंगे, कुछ बताएंगे एक्सपीरियंस? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है, हाँ। आप बताएंगे? Yes, a very nice experience. ओके, Yeah, enjoying this experience as well. तो आप देख सकते हैं हम लोग जा रहे हैं अभी अपनी गड्डी की तरफ। ये आप देख सकते हैं चमचमाती हुई, जी हाँ, चमचमाती हुई गाड़ी। डॉक्टर साहब भी हंस रहे हैं। ये आ गई है फाइनल गाड़ी डिस्पैच के लिए, डिलीवरी के लिए रेडी। आप देख सकते हैं ये खुशबू मैम है, ये दीपक जी हैं, वो हेल्प मी आउट में गेटिंग दिस कार।